नमस्कार दोस्तों, आप सब जानते हैं कि बारिश का मौसम बहुत दिनों से बना हुआ है और बच्चे जो हैं बहुत ही जल्दी-जल्दी बीमार पड़ जाते हैं। अगर आपके बच्चों में भी यही दिक्कत है कि वो बाहर से अंदर जाते हैं, अंदर से बाहर आते ही बीमार हो जाते हैं, बहुत जल्दी जुकाम-खाँसी हो जाता है, बहुत जल्दी बुखार आने लग जाता है, तो एक मेडिसिन जो आपको घर के अंदर रखनी है वो है एकोनाइट। एकोनाइट की 30 पोटेंसी के अंदर आपको जो है 2-2 बूंद करके बच्चे को जीभ पर 2 बार दें। कंटिन्यू इसका यूज़ करेंगे तो आपकी जो ये जल्दी-जल्दी सर्दी जुकाम लगने की जो दिक्कत है वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगी, फ़ीवर भी नहीं आएगा। धन्यवाद।